होने पे शेम किया जाता है। तो कि लोग तो कहते हैं कि आजादी अब चली गई है क्योंकि नरेंद्र मोदी डिक्टेटर हैं। पहले मुझे ये बात आज क्लियर करने दीजिए। जब हमें आजादी मिली तो द फर्स्ट प्राइम मिनिस्टर ऑफ इंडिया सुभाष चंद्र बोस, वो कहां गए? वो तो प्राइम मिनिस्टर नहीं थे। नहीं थे, क्यों? क्यों? कहां चले गए? क्यों उनको गायब कर दिया गया? He just disappeared from the face of this earth. कांग्रेस ने गायब कर दिया। So I am just saying that